जब भी आपको सर्दी ज़ुकाम हो तो आपको काढ़ा पीने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ये अजवाइन वाली चाय बना के पी सकते हैं। तो 1 कप पानी में थोड़ी चाय पत्ती और 1 चम्मच अजवाइन डाल के इसको अच्छे से उबाल देंगे। फिर अदरक, काली मिर्च, इलायची को अच्छे से कूट देंगे। अगर आपको दालचीनी पसंद है तो आप इसमें दालचीनी भी ऐड कर सकते हो। तो इसको कूट के अच्छे से इसको बॉईल करने के लिए रख देंगे। फिर इसमें डालेंगे दूध और जब इसमें उबाल आ जाए तब गैस को बंद करके इसमें गुड़ डालेंगे। और ध्यान रहे गुड़ हमें गैस बंद करके ही डालना है, वरना हमारी चाय फट जाएगी और बस गरमा-गरम ऐसे पी लें।